क्या हुआ? हिचकियाँ आ रही हैं? थोड़ी देर अपनी सांस होल्ड कीजिए। लेकिन ऐसा करने से हिचकियाँ कैसे रुक जाती हैं? हिचकियाँ डायफ्राम मसल्स के अचानक कॉन्ट्रैक्शन से आती हैं। जब डायफ्राम अचानक कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, तो वोकल कॉर्ड बंद हो जाती है और हिचकियाँ आना शुरू हो जाती हैं। नॉर्मल ब्रीथिंग में ऑक्सीजन अंदर और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जाती है। अगर आप अपनी सांस होल्ड करेंगे, तो CO2 लेवल बढ़ जाएगा। CO2 बढ़ने पर ब्रेन डायफ्राम को ब्रीथिंग कंट्रोल करने का सिग्नल भेजेगा। ये सिग्नल डायफ्राम को इर्रेगुलर कॉन्ट्रैक्शन से रेस्ट करेगा, इसलिए सांस रोकने से हिचकियां थोड़ी देर के लिए बंद हो जाती हैं। छोटे बॉडी ट्रिक्स में छुपी है अमेजिंग साइंस। ऐसे ही डेली साइंस फैक्ट्स के लिए फॉलो करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब फॉर मोर सच इन्फॉर्मेटिव वीडियोस।